फाइनली इंजन टाइमिंग है जोड़ा वो अपना हो गया कंप्लीट। तो जोड़ा उपर केमा का दोनों केमा का टाइमिंग आ वो अपने को इहदा स्पैशल टूल आ तो उहदे नाल आपां करिया इहदा। अगर किसी को ये टूल नहीं भी हैगा तो वो मगर 14-15 की चाबी पा के भी कर सकता है, ये कोई घबराने वाली गल नहीं हैगी। तो खास ध्यान ये रखना कि जोड़ा केमा का छोटा कट है वो उपरली साइड होना चाहिए ताकि थले नहीं। हलो जी अपना फाइनली गड्डी का इंजन अपने रख दिता वा, फिटिंग भी सारी ओके हो गई है। जब भी इंजन चेक कर ले एन ओके है, हवा हवा कढ़ाती इंजैक्टर ने, ठीक है जी। तो चल भी मार सकते, बाकी पानी पूनी पूरा करता। चल भी मार सकते जैकेट में लाइट आ रही है, मेरा कोई चक्कर नहीं, सेंसर दियां तारां लाई। चलो तो चल के हो जानी गड्डी, आवाज़ चल के हो जानी है। लगी लगी रेस नहीं रेस नहीं रवि उत्ते चक दे उत्ते। फाइनली साडी गड्डी हो गई है रेडी जी। तो बाकी हम चले आप रोड टेस्ट मान, फिर तुहानूं दसदे हैं क्या रिपोर्ट आ। पहली सेल्फ तो स्टार्ट है। किलोमीटर चढ़ना नहीं। फाइनली गड्डी चला चुके हैं आप 15 तो 20 किलोमीटर और गड्डी बिल्कुल ओके है जी। तो मिलते हैं नैक्सट वीडियो विच। अगर वीडियो वधिया लगी हो तो लाइक तो सबसक्राइब चैनल जरूर कर लो जी। धन्यवाद।